एक 40 साल के अंकल जिनको 3 महीने से कफ चल रहा था, उनको लगता था कि उनको सीजनल एलर्जी है। सो दिस इज अ स्टोरी ऑफ ए 40-year-old मेल जिनको 3 महीने से कफ चल रहा था और ये कफ लगातार बढ़ रहा था। कफ में कभी-कभी ब्लड भी आता था और वेट लॉस भी हो रहा था। लेकिन उन्होंने ट्रीटमेंट के बजाय कफ सिरप लेना बेहतर समझा। हमारे पास आए, एडमिट किया तो टीबी का टेस्ट कराया, टीबी निकला। टीबी का इलाज मुमकिन है और आसान है, लेकिन देरी की वजह से उनका पूरा लंग खराब हो चुका था। सो मोरल ऑफ द स्टोरी, कभी भी 2 हफ्ते से ज़्यादा के कफ को इग्नोर ना करें। ये टीबी भी हो सकता है और टीबी का इलाज मुफ्त है, लेकिन समय रहता पता होना ज़्यादा ज़रूरी है।